हाँ, आपका नाम? घनश्याम मुकाती, कहाँ रहते हैं? व्यास खेड़ी। क्या परेशानी थी? ये कुल्ले में वो चले ही दर्द है तो कि चले ही नहीं सकी थी उसमें। अच्छा, चलने में और काय में दर्द? खड़े होने में? खड़े होने में, बैठने में? बैठने में भी, और वो लेटने में भी। लेटने में भी दर्द था? हाँ, वो उठता तो भी दर्द है। ठीक है, अभी आपका सब ठीक है, दर्द नहीं, अब वगैरह? तो ठीक है। अच्छा, फायदा है? हाँ, अच्छा। अच्छा, अब सब कर सकते हो? हाँ, सब कर सकते। चलने फिरने में, बैठने में, कोई उठने दिक्कत, में? पहले तो मैं कुबड़ी से चलता था। हाँ। डंडे के सहारे से। डंडे के साथ कब से थी ये परेशानी? वो थी 18-10 से। अच्छा, हाँ, 18-10, 2010 से? हाँ, 18-19 से। हाँ है? 2019, 18 महीना 10, कौन था? ये 10वां महीना अच्छा, था। 10वां महीना। हाँ, ओके, 19। ठीक है। कैसे आ गई थी ये परेशानी? मतलब ये मैं खेत पे जैसे काम करने गया था। हाँ। तो वो एकदम मेरे को क्या मालूम क्या हो गया। अच्छा, तो मैं वहीं से चलना बंद हो गया। चलो अभी यहाँ पे बैठो, आप पूरा नीचे बैठ के देखो, झुक के दिखाओ। हाँ। बैठूं? हाँ, बिल्कुल, आप तो मैं सही है हूँ। कुछ नहीं है दिक्कत। बाल की मारना। चलो अब वैसे बैठ जाओ, पूरे टॉयलेट में बैठते ना ये, ऐसे? ऐसे। पहले ऐसे तो मैं बैठ ही नहीं सकता था। कब से नहीं बैठे थे ऐसे? अरे इसको 2 साल हो गए थे। 2 साल से बैठे ही नहीं आप ऐसे? हाँ। अच्छा, चलो बढ़िया। अब रोज बैठना, ठीक है? उठ जाओ। थोड़ा सा खिंचाव है बस। खिंचाओ तो अब शुरुआत में मिलेगा खिंचाव, फिर खत्म होएगा। अब पालती बना लो यहाँ पे। कुछ बोलना चाहे तो आप यहाँ के इलाज के बारे में, आप कैसा है सब कुछ? मैं तो यस मानो कि बहुत बढ़िया है इलाज। आप संतुष्ट हो इलाज से? बिल्कुल संतुष्ट हूँ। चलो, थैंक यू। हाँ। क्योंकि मेरे को इतना अंदाज ही था कि इतना अच्छा मैं हो जाऊंगा, पर मैं संतुष्ट हूँ, बहुत बढ़िया। चलो, धन्यवाद। है। धन्यवाद। हम चाहते हैं आप संतुष्ट हों, जल्दी रहें, सही।